देखिए यही है दिल्ली की मशहूर नदी जिसे लोग छोटी गंगा कहते हैं। अच्छा यही है? हाँ यही है। हम तो पहली बार सुन रहे हैं भाई। ओ भैया जब दिल्ली में पहली बार आओगे तो पहली बार ही सुनोगे ना। अब देखो इसमें नहाते ही तुम्हारे सारे पाप धुल जाएंगे और एक बार पाप धुल गया ना तो फिर तुम्हारा दोस्त भी तुम्हें मिल जाएगा। सच्ची? हाँ भाई। तो चलिए फिर चलिए आइए। अच्छा एक बात कहें तुमसे, बुरा नहीं मानना भाई। बिल्कुल नहीं। अरे इतना बड़ा नदी है तुम बोल रहे छोटी गंगा। अरे यूपी में होती तो पूरा इलाहाबाद पानी पीता। ए भैया एक काम करो, जल्दी से तुम अपना कपड़ा उतारो और डुबकी लगा दो, नहीं तो राहु का काल चढ़ गया ना तो पाप नहीं धुल पाएगा। अरे भाई उतार रहे हैं यार, तुम तो ऐसे दौड़ा रहे हो जैसे साला तिहाड़ से भागे हम। ये बदबू कहाँ से आ रहा है भाई? भैया तूने कल कौवा बिरयानी खाई थी ना, ये बदबू तुम्हारे पेट से आ रही है। अच्छा ये छोटी गंगा का पानी इतना काला क्यों है? भैया ऐसा है ना कि जब से तुम कौवा बिरयानी खा ली हो तब से तुम्हें दुनिया की तमाम चीजें काली नजर आ रही हैं। और साला चश्मा भी काला पहना। देखो बात सही निकला कि नहीं। तो एक काम करो, अब टाइम फाइ नहीं, वस्त्र उतारो और यथाशीघ्र छलांग लगा दो। अच्छा ठीक है। और देखो पहली बार बिना साबुन और शैम्पू के नहा रहे हैं, तुम्हारी वजह से। अरे दोस्ती के लिए होना ही चाहिए ना। लेकिन हम एडजस्ट कर लेंगे। तो ठीक है भैया कर लेना। अरे जल्दी करो उतारो। कर रहा है यार साला, तुम ऐसा मत दौड़ो अब। चलो लाओ लाओ चल जाएं। जाओ सच्चे सच्ची तुम्हारी कसम। एकदम कसम। साला छोटी गंगा बोल के नाले में कूदा देस। अबे कहाँ गया बे? तो कपड़ा लेके भाग गया यार। बताइए तो कैसा शहर है यार, लुट गए साला, कपड़ा तक लेकर भाग गए लोग। काहे का दिल्ली है भैया, दिल तो है ही।